दोस्तों मैं यूवी आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे चैनल की एक और नई वीडियो में। तो आज जिस टॉपिक पर हम लोग बात करने जा रहे हैं वो है पीसी बिल्ड्स के ऊपर। मैं जानता हूँ कि पीसी बिल्ड्स का ट्रेंड काफी खत्म होता जा रहा है, पर फिर भी मैं आप लोगों से शेयर करूंगा कि पीसी बिल्ड्स की हर एक डिटेल के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और बढ़ते हैं पीसी बिल्ड्स के बारे में। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो भाई अब मैं आप लोगों को बता दूं कि पीसी बिल्ड्स हम क्यों करते हैं। पीसी बिल्ड्स हम इसलिए करते हैं क्योंकि अगर किसी को गेमिंग करनी है तो वो नॉर्मल लैपटॉप से या फिर किसी ऐसी चीज से नहीं कर सकता, उसको एक डेस्कटॉप चाहिए। और अगर आप कोई वीडियो क्रिएटर है मेरी तरह, वैसे मैं पीसी यूज नहीं करता पर फिर भी अगर आप लोग कोई यूट्यूब वीडियो क्रिएटर है या किसी भी फील्ड में वीडियो क्रिएटर है तो आप लोगों को एक अच्छी रैम चाहिए जिससे कि आप एक अच्छी वीडियो एडिट करके ला सकें, उसको रेंडर अच्छे से कर सकें, काफी सारी चीजें। तो उसके लिए आप मैकबुक या आईमैक का भी यूज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही महंगे आते हैं एज कम्पेयर टू पीसी बिल्ड्स। आप एक 70 to 80,000 के पीसी बिल्ड में वो चीज कर सकते हैं जो कि आपको मिलेगी 1.5 से 2 लाख रुपए तक के एप्पल प्रोडक्ट के बारे में। पर अगर आपको बचत नहीं करनी, पीसी बिल्ड मतलब बचत नहीं करनी और अपना ओवर बजट हैं आप और आपके पास काफी सारा मनी है, मनी यू हैव मैनी मनी मच मनी, जो भी होता है, अगर आपके पास बहुत सारे पैसे हैं तो आप अपने पैसों को एप्पल की तरफ ले जा सकते हैं रेदर देन कि आप उसको पीसी बिल्ड कराएं और मैकबुक या फिर मैकबुक एयर किसी भी प्रोडक्ट को ले सकें, लैपटॉप एप्पल के लैपटॉप बेसिकली। तो उससे क्या होगा, आप ऑन द गो अपनी वीडियो एडिट कर सकते हैं। पर अगर आप पीसी बिल्ड कराते हैं तो आपको वो एक ही जगह पे रखना पड़ता है, एक सेटअप बनाना पड़ता है उसके लिए। और अगर आप लोग गेमर हैं, आपको यूट्यूब पे गेमिंग करनी है, लाइव स्ट्रीम करनी है, तो आप एक पीसी बिल्ड कराते हैं, अपना सेटअप बनाते हैं और फिर आप पीसी में खेल के वीडियोस अपलोड करते हैं, लाइव स्ट्रीम करते हैं और भी काफी सारी चीजें करते हैं। आप अपनी उन्हीं वीडियो को पीसी पर ही एडिट कर सकते हो और भी बहुत कुछ आप अपने पीसी के साथ कर सकते हो। तो पीसी बिल्ड्स एक बहुत ही अच्छी चीज है जिसके बारे में आपको भी सारी डिटेल्स देता हूं। तो पीसी बिल्ड में सबसे पहली चीज होती है रिसर्च। सबसे पहली चीज होती है रिसर्च और प्लानिंग। रिसर्च और प्लानिंग में ये आता है कि आपको कितने तक का पीसी चाहिए, उसमें क्या क्या चाहिए, जैसे कि रैम, रोम, एसएमपीएस बोलते हैं, पावर यूनिट एंड मैनी मोर थिंग्स। पावर यूनिट हो गई, कैबिनेट, मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। जो भी चीज में मिस आउट कर गया हूँ वो इधर कहीं आ रही होगी, और अगर कुछ मिस नहीं किया तो कुछ भी नहीं आ रहा होगा, ऑब्वियस बात है। तो सबसे पहली चीज होती है प्लानिंग और रिसर्च। और उसके बाद जो होता है फिर आपको एक चीज मतलब एक ऐसा कमरा ढूंढना होता है या बनाना होता है कि जिसपे आप अपने पीसी को अच्छे से रख सके, और फ्लो में बोल रहा हूँ इसलिए मैं इसको कट नहीं कर सकता, पीसी रख सके और उसको अपना एटमॉस्फेयर एक क्रिएट कर सके। जैसे कि ये रूम है, अगर फॉर एग्जांपल मैं ये रूम लेता हूँ, अभी वैसे आप लोगों को दिख तो रहा नहीं होगा और मैं दिखा भी नहीं सकता क्योंकि अभी मैंने सेटअप वैसे कर रखा है। पर एक मान लो मैंने ये रूम लिया, यहाँ पे ये जो एलसीडी है इसकी जगह मैं अपना मॉनिटर थोड़ा नीचे करके उसको मॉनिटर लगा दूं, यहाँ पे थोड़ा इसको थोड़ी टेबल छोटी पड़ जाएगी, थोड़ा एक्सटेंड करके लगा दूं तो मैं अच्छे से बैठ सकता हूँ, अच्छे से बैठ के काम कर सकता हूँ और वीडियो बना सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। अगर आप मेरी तरह हैं, वीडियो बनाते हैं और गेमिंग के लिए हैं, मतलब आपको गेमिंग पसंद है, तो आपको बेसिक जो पीसी बिल्ड होगा वो आपका जाएगा अराउंड 50 to 60,000। और अगर आपको मान लीजिए ऑफिशियल यूज के लिए चाहिए तो आपको वो पड़ेगा 20 to 30,000। और पीसी बिल्ड्स को आप कहीं तक भी ले जा सकते हैं, ओवर द लिमिट मतलब 3, 4, 5, 6 के भी ऊपर जाता है। तो इस तरह से पीसी बिल्ड चलते हैं। तो अगर आपको ऑनलाइन पीसी बिल्ड चाहिए तो उसके लिए भी बहुत सारी साइट्स अवेलेबल हो चुकी हैं, जैसे कि मैं नाम नहीं ले पाऊंगा क्योंकि मैंने उनसे कोई परमिशन नहीं ली है, क्योंकि मैं आपकी अपनी वीडियो में आपका नाम दे सकता हूं या नहीं। तो ऑनलाइन आपको बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाएंगी, साइट्स मिल जाएंगी जिससे आप अपना कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि हाँ भाई मेरे को ये वाला पीसी चाहिए तो क्या मैं इसको ले सकता हूं या नहीं।
क्या मेरे को उसके लिए चाहिए और वो सब। और हाँ, एक सबसे इम्पोर्टेंट बात, पीसी बिल्ड्स में आपको कोई लिमिट नहीं होती। आप किसी भी कंपनी का किसी भी चीज का लगा के अपना पीसी कर सकते हैं बिल्ड, अगर आपको बिल्ड करना है। नहीं तो आपको कोई भी वेबसाइट्स वगैरह सब कुछ प्रोवाइड भी करेंगी, सब कुछ करके कि हाँ भाई ये बस अब आप यहाँ से ले जाओ। कई सारी वेबसाइट्स कुरियर भी कर देंगे आपके डोर स्टेप तक, मतलब आपको बस उनको जाके मनी देनी है, वो थ्रू आप पेटीएम वगैरह कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि इंडिया इज बिकमिंग डिजिटल। बाय द वे, इट वाज नॉट स्पॉन्सर्ड, मैंने यूं ही फ्लो में बोल दिया क्योंकि कोई भी स्क्रिप्ट नहीं की है मैंने, एक फ्लो में जा रही है ये वीडियो। और तो अभी ये जो मेरा सेटअप है ये एक टेम्पररी सेटअप कह सकते हो आप इसको, क्योंकि मैं इसमें 1 या 2 वीडियो शूट करूंगा, क्योंकि अब मैं इस मेरा जो रूम है उसको मैं गेमिंग रूम बनाना चाह रहा हूँ और अपना एक ऐसा रूम क्रिएट करना चाह रहा हूँ जहाँ पे मैं वीडियो बना सकूँ और गेमिंग भी कर सकूँ। और मेरे व्लॉग्स भी आए हैं बीच में, अगर मेरे सेकेंडरी चैनल पे अगर आपने वो नहीं देखे तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में रहेगा। उसी पर मैंने अभी 1-2 लाइव स्ट्रीम करी है अपने मोबाइल फोन से ही, क्योंकि मैं भी पीसी नहीं बना पाया हूँ, मतलब बिल्ड नहीं कर पाया हूँ। वो भी करेंगे टाइम आने पे। और अभी सिर्फ मेरा रूम बन रहा है और रूम बन के जैसे तैयार होता है उसकी वीडियो भी आएगी, और वो किस चैनल पे आएगी वो नहीं पता, तो इधर चैनल का लिंक आ रहा होगा, उसको सब्सक्राइब कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जाके वहां पे भी चेक कर सकते हो। और अगर आप ये सब नहीं करना चाहते या आपको मिलती नहीं है वो लिंक्स, तो आप डायरेक्ट YouTube के सर्च बार में जाके मेरा युवराज तेवतिया नाम का चैनल सर्च कर सकते हो, आपको वीडियो जरूर मिलेगी। तो मेक श्योर आप उसको सब्सक्राइब करो, इस चैनल को सब्सक्राइब करो। और बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पीसी के बारे में, नेक्स्ट पीसी तो नहीं मतलब नेक्स्ट सेगमेंट के बारे में। तो इस सेगमेंट में जो है वो है हमारा वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर ने वीडियो एडिटिंग पीसी, जो कि मैं आपको डायरेक्ट फोकस गूगल पे से पढ़ के बता रहा हूँ। तो अगर आपको इस आर्टिकल का भी लिंक चाहिए तो वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बाकी मैं आपको पूरा वर्बली सुना ही रहा हूँ। तो जो इसमें मेमोरी होगी वो आप कर सकते हैं 8 GB टू 32 GB की रैम, और आगे भी आप जितना अफोर्ड कर सकते हैं, इसमें यही लिखा है। और प्रोसेसर जो होगा वो आप i5 या i7 ले सकते हो, और i7 जो होगा वो बेस्ट होगा उसमें। और हार्ड ड्राइव जो आप एटलीस्ट हार्ड ड्राइव जो होगी वो होगी 256 GB की। मैं प्रेफर करूंगा कि आप 1 TB की हार्ड डिस्क लें, क्योंकि हार्ड डिस्क का क्या है, आपकी पूरी स्टोरेज उसके अंदर होती है। तो अगर आप वीडियो एडिटिंग के लिए पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो 1 TB या उससे भी ऊपर आप ले सकते हैं, क्योंकि वीडियोस जो होती हैं अगर आप कैमरा से शूट करते हो तो बहुत बड़ी हो जाती हैं। और अगर आप टेक बैकग्राउंड से आते हो मेरी तरह तो आपको और भी चाहिए, क्योंकि थोड़ी बड़ी वीडियोस हो जाती हैं। एज पर मैंने अभी तक कोई बड़ी वीडियो नहीं बनाई, फिर भी मैं बता रहा हूँ ये मेरी सबसे बड़ी वीडियो होने वाली है। तो और मैं आपको बता देता हूँ यही है, और मेन चीज ये होती है। और मैं आपको और बता देता हूँ, iMac भी आप अफोर्ड कर सकते हो तो ले सकते हो, बेस्ट वही होगा iMac। और आप कोई भी सॉफ्टवेयर इसमें चला सकते हैं, इस वाले उसमें। और प्रेफर मैं यही करूंगा कि आप iMac लो, क्योंकि अगर आप जैसे मान लीजिए कोई वीडियो एडिटिंग का, जैसे आप मान लीजिए फोटोग्राफी के उससे हैं आप, जैसे फोटोग्राफी वीडियोग्राफी करते हैं, तो आप iMac ले तो वो बेटर होगा। बाकी मैं आपको बता देता हूँ, जो इसमें आपका प्रोसेसर होगा उसकी आप जो फ्रीक्वेंसी है वो 3.6 से ऊपर रखें, क्योंकि उससे आपको फिर क्या है एक बहुत ही बेहतरीन वो मिलेगा फ्लो आपकी वीडियोस का। आपकी वीडियोस अटकेंगी नहीं, बफर नहीं होगा ये सब। तो अगर आप 3.6 की फ्रीक्वेंसी से ऊपर का या 3.6 फ्रीक्वेंसी वाला प्रोसेसर चूज करेंगे, जो कि है i7 कोर प्रोसेसर इंटेल का, वो ज्यादा अच्छा होगा। और इंटेल और AMD इसको भी ले लेते हैं। इंटेल और AMD जो है ये दोनों अलग अलग हैं। कई लोग सोचते हैं कि इंटेल और AMD सेम है, पर मैं बता दूं कि इंटेल और AMD दोनों अलग अलग हैं। इंटेल बहुत पहले से चलती आ रही है, AMD अभी कुछ सालों से ही ग्रो हो रही है, और ज्यादातर जो लोग हैं वो AMD का प्रोसेसर यूज करते हैं, पर उसमें काफी दिक्कतें आती हैं। और जो इंटेल का है वो बहुत ही ट्रस्टवर्दी प्रोसेसर कहा जा सकता है। और आप लोगों को फिर से बता दूं, ये वीडियो कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, इसमें जितने भी व्यूज हैं वो मेरे खुद के व्यू हैं। तो
अगर आपको पसंद नहीं आते तो आप कमेंट करके बता सकते हो, और अगर पसंद आते हैं और आप चाहते हैं कि मैं ऐसी और वीडियोस लाऊं तो आप वो भी कमेंट करके बता सकते हो। और इस वीडियो को लाइक जरूर करें और बढ़ते हैं अपने अगले पीसी सेटअप की तरफ। तो जो ये वो है पीसी बिल्ड गेमिंग के लिए, इसमें मेरे को पूरी लिस्ट मिली है, जैसा कि आप देख सकते हैं। द बेस्ट बजट $500 गेमिंग पीसी अपडेट। तो $500 की ये बिल्ड होगी, पर इससे भी सस्ती मैं अभी आपको इसके अगले वाले में बताता हूँ। पहले इसके बारे में बता देता हूँ। अगर आप कोई गेमर हैं और पैसा बहुत है तो ये वाला आप ले सकते हो। तो सबसे पहले जो सीपीयू होगा वो इन्होंने भी AMD Ryzen 5 2600 प्रोसेसर रखा है। अगर आप चाहें तो इंटेल का i7 या i9 प्रोसेसर भी यूज कर सकते हैं। जीपीयू जो होगा वो होगा पावर कलर रेड ड्रैगन रेडियन RX 570 4GB DDR5 होगा। और मेरा जो पीसी बिल्ड होगा उसमें अगर मैंने पीसी बिल्ड किया तो मैं DDR4 यूज करूंगा, क्योंकि मुझे मेरे कई फ्रेंड्स ने प्रेफर किया है। तो और देख लेते हैं। HDD जो होगी वो होगी क्रूशियल BX 500 48GB SSD। मैं 256GB की 2 SSD यूज करूंगा। और 60 फ्रेम्स पर सेकंड और उससे ऊपर आप इस पे ले जा सकते हैं। और अगर आपको लाइव स्ट्रीम भी करनी है तो उसके लिए आप बहुत सारे एप्स होते हैं, जैसे कि स्ट्रीम लैब्स वगैरह, वो सब यूज कर सकते हैं। स्ट्रीम लैब्स ज्यादातर लोग यूज करते हैं, जैसे डायनामो वगैरह वगैरह, ये सब स्ट्रीम लैब्स को यूज करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं तो उसको भी यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी यूज कर सकते हैं। बहुत सारे हैं, आप एक बार बस यूट्यूब पे जाके लिख दो बेस्ट लाइव स्ट्रीमिंग एप्स, वो आपको दिखा देगा। और अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पीसी बिल्ड की तरफ। तो ये जो हमारा सेगमेंट है इसमें है ऑफिशियल यूज के लिए, मतलब आपका जैसे कोई बिजनेस है, आपका कोई ऑफिस है, उसमें अगर आपको अपने पीसी लगाने हैं तो उसमें आप कौन कौन से लगा सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें जो है, इसमें ये फिर से मैं गूगल पर आ चुका हूँ। फोकस मार भाई, फिर ले। हाँ, तो इसमें सब कुछ प्री बिल्ट है। आप चाहें तो Amazon पे भी मिल जाते हैं, तो उन सबके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट है चीप प्री बिल्ट ऑफिस कंप्यूटर। जो प्री बिल्ट ऑफिस कंप्यूटर है वो बेस्ट ऑप्शन रहेगा, इसका मानना ये है। परफॉर्मेंस डिफरेंस बिटवीन i3 7100 प्रोसेसर टू AMD A6 7400। ये उसने 2 प्रोसेसर बताए हैं, आप इनमें से कोई सा भी ले सकते हैं। और प्री बिल्ट i3 इसमें बेस्ट बताया गया है। और द बिल्ट योर ओन चीप पीसी विद AMD A6 7400। तो इसने ये भी बोला है कि आप इसमें से कोई सा भी ले सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, दोनों में ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, बस ये है इंटेल बहुत पुराना है और ट्रस्टवर्दी है, AMD अभी अभी आया है और इतना ज्यादा ट्रस्टवर्दी नहीं है। तो बस इनमें 2 यही डिफरेंस है, बाकी सब अच्छा काम चल रहा है। और मैं अपना व्यू देता हूं। तो इसमें मेरा व्यू ये है, अगर आपको ऑफिशियल यूज के लिए चाहिए तो आप iMac लगा सकते हैं अपने उसमें ऑफिस में, अगर आपके पास पैसा है। तो नहीं है तो बहुत सारे लैपटॉप्स आते हैं, जैसे डेल वोस्ट्रो एंड मैनी मोर। तो मेरे पास डेल वोस्ट्रो था, इसलिए मेरे मुंह से डेल वोस्ट्रो निकल गया। लेनोवो, डेल, HP एंड मैनी मोर, मुझे इतने याद है, आगे याद नहीं आ रहे। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तो जब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। और मुझे पता है मैंने ये वीडियो बहुत ही लेट डाला है, मैं आपको अपना दूसरा चैनल भी दिखा देता हूँ। मेरा सेकेंडरी चैनल है युवराज तेवतिया के नाम से, क्योंकि मेरा नाम युवराज तेवतिया है। तो मैंने यूवी व्लॉग्स ना रख के या ऐसा ही कुछ अटपटा नाम ना रख के युवराज तेवतिया ही रख लिया, बिकॉज आई थॉट इट इज अ बेटर ऑप्शन। तो अगर आप YouTube पे युवराज तेवतिया सर्च करेंगे तो सबसे ऊपर आएगा मेरा चैनल, और उसके नीचे आएंगी मेरी कुछ बेस्ट वीडियो। ये मेरी लाइव स्ट्रीम है, अभी मैंने ये 2 हफ्ते पहले करी थी। ये मेरी लास्ट वीडियो है मेरी मसूरी ट्रिप की, और ये मेरी फर्स्ट वीडियो है मसूरी ट्रिप की, ये सेकंड है। बाकी ये कुछ और मेरे नेम कॉपर्स हैं, नेम कॉपी करते हैं जो। और आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम,
और जुड़े रहें और हंसते रहें, खिलखिलाते रहें, मुस्कुराते रहें। और मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर ले, नीचे लिंक होगा। मेरे को ट्विटर पे फॉलो कर ले, नीचे लिंक होगा। फेसबुक पेज मेरा लाइक कर दीजिए, नीचे उसका भी लिंक मिलेगा। और हमेशा मेरी जब भी वीडियो आए और मैं भूल जाऊं ये बताना, तो हमेशा मेरी वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना, कुछ ना कुछ आपको वहां इंटरेस्टिंग मिल जाएगा। तो जब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।